हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम इस ब्लॉग में रिंग लाइट का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। सो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। अभी गाइस हम इसका लाइट जला कर दिखा रहे हैं। इस रिंग लाइट में हमको 3 मोड मिला है लाइट। सो गाइस बताइए आप लोगों को मेरा रिंग लाइट कैसे लगा।